अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम टू MCPS ऑनलाइन क्लासेस। बच्चों, लास्ट टाइम हमने वोवेल ए, वोवेल ई के 2 लेटर वर्ड्स पढ़ चुके थे। आज हम पढ़ेंगे वोवेल आई। तो अपनी नोटबुक लीजिए। सबसे पहले हम लिखेंगे कौन सा वोवेल पढ़ रहे हैं हम लोग? आई। वेरी गुड। आई एन, इन। क्या बना? इन। Then next words I, ये small letter है, ओके। T, small letter T, it। and next word है, next word हम लोग लिखेंगे वापस वॉवेल कौन सा चल रहा है? I। वेरी गुड। I and then small letter F, if। क्या बनाइए? if, in, it, if। तीनों लेटर को गैप गैप में अपनी नोटबुक में लिखेंगे। 2 वर्ड्स है ये, पास में लिखेंगे, ओके, अपनी नोटबुक में। एंड देन if। ये सब को अपने नोटबुक में घर पर वर्क करना है अच्छे से और याद भी करना है, ओके। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।